हे गाइस कैसे हो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस कैसे हो आए पसंद। तो गाइस देख सकते हो अब मैं हूँ घर पे और ये खड़ा यहाँ पे देख सकते हो गाइस गौतम, और ये खड़ा देख सकते हो गाइस पैंथर एंड कंपेन गाइस सब सारे के सारे यहीं पे धूप पड़ रही है गाइस। कम से कम 50 डिग्री तापमान है यहाँ पे देख सकते हो राजस्थान। हाँ तो गाइस देख सकते हो अब शाम को आ चुकी है बारिश। गौतम को कैसे फील है? गौतम भीग रहा है गाइस देख सकते हो। गाइस देख सकते हो इस तरफ है ये शाम का मौसम देख सकते हो गाइस। वैसे गाइस ये बहुत अच्छी है अभी होने वाली, क्योंकि इससे धूप कम होने वाली गाइस, गर्मी कम होने वाली, एक बार ठंड हो जाएगी देख सकते हो गाइस पूरी जमीन। और जाई ये दे तुझे वहां पर लोग ने हमारी दादी तोड़ा बड़ी ये दाई दाई भी रोड में तो वही सब थोड़े बहुत जाके आ गए गाँव देख सकते हो। ये वाली बाइक लेके तो गाइस अब जा रहे थे कुछ थोड़ा काम बाइक लेके। तो गाइस देख सकते हो शाम का बहुत कुछ मौसम इस प्रकार है। और तो गाइस आज का व्लॉग कैसे लगा, पसंद आया कर देना लाइक, चैनल कर देना सब्सक्राइब।
मिलते हैं कल के एक और नए व्लॉग में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।